صلواتم من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون ان الصفا والمروه من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم صدق اللہ العلی العظیم. ترجمہ پد بھی کیا تھا دو آیتوں کا لیکن وہ تشریح رہ گئی تھی. خالق اکبر اعلان فرما رہا ہے کہ جو لوگ میری راہ میں شہید کر دیے جائیں, جو دین کی سر بلندی کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کر کے دنیا سے چلے جائیں, ان کو عام مردوں کی طرح مردہ نہ کہا کرو, بلکہ وہ زندہ ہیں لیکن زندگی ان کی ایسی ہے کہ جن کی زندگی کا تمہیں کوئی شعور نہیں ہے, احساس نہیں ہے, تم سمجھ نہیں سکتے کہ ان کی زندگی کیسی ہے. صدق اللہ العلی العظیم. اللہ کا یہ فرمانا کہ وہ زندہ تو ہیں لیکن تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہے, دونوں باتیں صحیح ہیں. کسی بات کا سمجھ میں آنا یا نہ آنا یہ الگ بات ہے, لیکن بات کو صحیح ماننا یہ الگ بات ہے. آج تک جن آپ نے دیکھے ہیں؟ جن جی نہیں. فرشتے دیکھے ہیں؟ نہیں. لیکن ہم جنوں کو بھی مانتے ہیں کیونکہ خدا فرماتے ہیں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کہ میں نے جن اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. لہذا ہمیں نظر آئیں یا نہ آئیں, قرآن کی نص کی روح سے ماننا پڑے گا کہ جنات بھی ایک اللہ کی مخلوق ہے, جو ذی روح بھی ہے, ذی عقل بھی ہے, اور احکام شریعت کی پابند اور مکلف بھی ہے. لہذا ہمیں ماننا پڑے گا نظر آئیں یا نہ آئیں. ملائکہ مقربین یقیناً ان کا وجود ہے, جبریل بھی ہیں, میکائیل بھی ہیں, اسرافیل بھی ہیں, عزرائیل بھی ہیں, ملائکہ مقربین بھی ہیں, سارا قرآن چھلک رہا ہے. پر آج تک ہم نے کسی فرشتے کی شکل نہیں دیکھی کیونکہ ہمارے پاس جبریل تو آتے نہیں, وہ نبیوں کے پاس آتے ہیں. ملک الموت ہمارے پاس آتے ہیں تو ہمیں ساتھ لے کر جاتے ہیں, ہمیں موقع ہی نہیں ملتا کہ لوگوں کو بتائیں کہ ملک الموت کا حلیہ کیسا ہے, اس کی شکل کیسی ہے, اس کی وضع قطع کیسی ہے. لیکن ماننا پڑتا ہے کہ ملائکہ ہیں. اگر قرآن میں شک کریں گے تو بے ایمان بن جائیں گے, نقصان خود اٹھائیں گے. نہ اللہ کے قرآن کا نقصان ہوگا, نہ خالق اکبر کی شان میں کوئی خلل آئے گا, نہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان کی صداقت اور حقانیت پر کوئی حرف آئے گا. تو اسی طرح قرآن کہتا ہے کہ شہید زندہ ہیں پر تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہے. ہم زندہ اس کو سمجھتے ہیں جس طرح میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, آپ میرے سامنے بیٹھے ہیں, میں بول رہا ہوں, آپ توجہ کے ساتھ میری باتوں کو سن رہے ہیں, پھر کوئی ہوں ہاں بھی کرتے ہیں, کبھی درود پڑھتے ہیں, کبھی سلام بھیجتے ہیں, کبھی کوئی حرکت کرتے ہیں. تو ہمارے شہداء اس طرح ہمارے سامنے نہ آتے ہیں نہ وہ جاتے ہیں, وہ دنیا سے چلے جائیں, نماز جنازہ پڑھائی جاتی ہے, پھر ان کو مردوں کی طرح
कब्र में जिंदा भी किया जाता है, उनकी वरासत भी तकसीम हो जाती है, फिर उनकी बेवगान अक्दे सानी भी कर लेती हैं, लेकिन बावजूद इसके वो हमसे बात भी नहीं करते, हमारे सामने भी नहीं आते, हमें दावत देकर बुलाते भी नहीं हैं, पर कुरान कहते हैं वो जिंदा हैं, तो हमें मानना पड़ेगा कि अल्लाह का फरमान, अल्लाह का कुरान सच कहता है, वो यकीनन जिंदा हैं। पर अल्लाह ने खुद फैसला कर दिया, तुम्हें उनकी ज़िंदगी का शऊर नहीं है, तुम्हें एहसास नहीं है। एहसास का होना अलग है, ईमान का लाना अलग है। अल्लाह को किसी ने नहीं देखा, हमने आज तक नहीं देखा, किसी हमारे बुजुर्ग ने नहीं देखा, खुर्द ने नहीं देखा, हत्ता के आदम हजरत मूसा जैसे नबी ने सवाल किया दरबे आरेनी, आए अल्लाह मुझे अपना आप दिखा, तो अल्लाह ने फरमाया था लन तरानी, तू मुझे कभी भी नहीं देख सकेगा। लिहाजा हमने अल्लाह को देखा नहीं, पर उसकी कुदरत के करोड़ों आसार को देकर, निशानात को देकर हम इकरार करते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह। तो मानना पड़ेगा शहीद जिंदा हैं, पर उनकी ज़िंदगी कैसी है हमें उसका शऊर नहीं है। हमें शऊर न होना हमारी अकल का कसूर है, हमारे इल्म का कसूर है, हमारी दानिश का कसूर है, हमारे फहम व फिरासत का कसूर है। अल्लाह के कुरान में कोई शक व शुबा नहीं है। एक और जगह फरमाता है वो जिंदा भी हैं, तुम्हें उनका ज़िंदगी का शऊर नहीं, वलेकिन इन द रब्बिहिम युर्ज़कून, उनको मैं रोज़ी भी देता हूँ, वो खाना भी खाते हैं, वो जिंदा भी हैं, पर तुम्हें शऊर नहीं है। यहाँ एक बात अर्ज करता जाऊँ कि जब शहीद जिंदा हैं, माजरत के साथ मैं कोई अपनी इस तकरीर को मुरादरा नहीं बनाना चाहता, एक दोस्ताना माहौल में बात करना चाहता हूँ कि जब हम कभी सीने पे हाथ मार के कहें है हुसैन, तो फौरन कहा जाता है जनाब शहीद जिंदा होते हैं। जिंदा पर रोने का क्या मतलब, जिंदा का मातम करने का क्या मतलब? मैं कहता हूँ जब शहीद जिंदा हैं और सारे मुसलमान मानते हैं, तो शहीद जिंदा के जनाजे पढ़ाने का क्या मकसद, फिर जिंदा को कब्र में दफन करने का क्या मकसद, फिर जिंदा की तलकीन पढ़ाने का क्या मकसद, फिर उसकी वरासत के तकसीम करने का क्या मकसद, फिर उसकी बेवा औरत अक्दे सानी करती है उसका क्या मकसद? अगर इन सारी बातों में शहीद पर वही आकाम लागू होते हैं जो आम मरने वालों पर होते हैं, तो अगर उनकी जुदाई पर अश्के गम बहा लिया जाए या सीने पर शिद्दत गम से निडाल होकर कोई हाथ मार लिया जाए, तो फिर क्यों नाजायज है, उनकी ज़िंदगी में क्या खलल पड़ता है? शायर ने जवाब दिया, मैं जुमे का दिन है रोज़े के साथ वो शेर सारा पढ़ना नहीं चाहता, इतना कहूँगा तौहीन व मसाए पे बहा लेते हैं आंसू, हम जिंदा जावीद का माता नहीं करते। अगर रोते हैं तो उन मसायब पे रोते हैं जो आले मोहम्मद के साथ पैगंबर अकरम के बाद सलूक किया गया। क्या वो उसी सलूक के रवादार थे? उनको जो तय किया गया, उनको ज़ख्मों से निढाल करके 3 दिन का भूखा प्यासा रख के शहीद किया गया, वो इसी बात के हमसे रवादार थे? नहीं, हम उनकी तौहीन पर, उनकी इहानत पर, उनके मसाए पर, उनके आलाम पर, उनके हमसे बिखड़ जाने पर रोते हैं, हम उनकी ज़िंदगी का मातम नहीं करते। अल्हम्दुलिल्लाह वो जिंदा हैं, कोई माने तो भी जिंदा, कोई न माने तो भी जिंदा, पर हमें उनकी ज़िंदगी का शऊर नहीं है। सलवा पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, अल्लाह सल्ले अला मोहम्मद वाले। आगे बढ़ो, आम तखय्युल ये है, मुसलमान हो या कोई और फिरका, कोई और मज़हब, एक ज़हनों में चीज़ रासिख है, जो अल्लाह के प्यारे होते हैं अल्लाह उनको तकलीफ़ नहीं देता,
लिहाजा अगर कोई बंदा बीमार हो जाए तो हमारी जुबानें कैंची बन जाती हैं, ये अल्लाह ने पकड़ लिया, फलाने बंदे को खुदा ने गुनाहों की शामत में धर लिया। किसी का कोई अजीज मर जाए तो लोग कहते हैं जी खुदा ने पकड़ लिया। अगर कोई माली नुकसान हो जाए ये अल्लाह नाराज हो गया। कोई मान जानी नुकसान हो जाए ये अल्लाह ने कहर गज़ब में उसको मुबतला कर दिया। मैं कहता हूँ अगर अल्लाह का कुरान पढ़ा जाए, पैगंबर खातम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमान पढ़ा जाए तो पता चलता है ज़्यादा मुसीबतें आती ही नबियों पर हैं, फिर उनके वसीयों पर आती हैं, फिर मोमिनीन पर, अल्लाह के औलिया पर मुसीबतें आती हैं। फिर जितना जिसका ईमान बढ़ता जाए उतने उसके तकालीफ और शदायद बढ़ते जाते हैं। लिहाजा ये फार्मूला, ये नजरिया, ये इंदिया, ये अकीदा के तकलीफ़ का आना ये अल्लाह के नाराज़गी का बायस है, और तकलीफ़ का ना आना अल्लाह की रज़ा मंदी की अलामत है। ये नज़रिया गलत है, ये नज़रिया बिल्कुल सही नहीं है। मोमनों पर भी तकलीफ़ें आती हैं, बल्कि मोमनों पर खुदा ज़्यादा मुसीबतें नाजिल करता है, क्योंकि उसको पता है मैं इनको भूख दूँ तो भी मेरा कलमा नहीं छोड़ेंगे, बीमार कर दूं मेरी तौहीद का दामन नहीं तोड़ेंगे, अगर इनको औलाद न दूं तो भी मेरा इकरार करते रहेंगे, जायदाद से महरूम कर दूं तो भी मेरा जिक्र करते रहेंगे। लेकिन अल्लाह बेईमानों को ज्यादा देता है, न उनको बीमार करता है, न रिज़्क़ की कमी में मुबतला करता है, न उनको कोई माली जानी नुकसान ज्यादा करता है, क्योंकि अगर अल्लाह उनका करे नुकसान तो वो पहले ही बेईमान है और ज्यादा बेईमान बन जाएंगे। बरोज़े क़यामत खुदा पूछेगा मेरा क्यों इकरार नहीं किया था, वो कहेंगे तूने हमें औलाद नहीं दी थी, तूने हमें जायदाद नहीं दी थी, तूने हमें बीमारी में मुबतला किया था, हमने जिद में आकर तेरा इनकार कर दिया। तो खुदा बेईमानों को इतना ज्यादा देता है ताकि उनकी बेईमानी का कोई जवाब उनके पास बाकी न रह जाए। बनादा हम चुना रोजी रसानद के दाना अंदारा है रत वे मानद। सादी ने आज से 800 साल पहले शेख सादी ने कहा था खुदा आम को कितना देता है कि अकलमंद हैरान हो जाते हैं, खुदा काफरों बेईमानों को इतनी रोजी देता है कि बेचारे मुसलमान परेशान हो जाते हैं। लेकिन अगर अल्लाह को आदिल माना जाए तो अल्लाह किसी पर जुल्म नहीं करता, तो फिर मानना पड़ता है, ईमान लाना पड़ता है। किस्मत की हर एक को कसाम अजल ने जो शख्स के जिस चीज के काबिल नजर आया, बुलबुल को दिया गाना तो परवाने को जलना, गम हमको दिया सबसे जो मुश्किल नजर आया। इसलिए मुसीबतों का आ जाना अल्लाह की नाराजगी की दलील नहीं है, और मुसीबतों का ना आना अल्लाह की खुशनूदी की अलामत नहीं है। हजरत मूसा नबी हैं, कपड़े हैं तो फटे हुए, रोटी है तो जौ की और वो भी रूखी, ते फिरौन के पास औलाद भी है, जायदाद भी है, दुनिया की रेल पेल भी है, कई सौ साल तक खुदाई का दावा करता है लेकिन सर में दर्द नहीं होता, आँख नहीं दुखती, न घुटनों में कोई किसी किस्म का कोई खम है, न कोई पेट में कोई रंज है, ठीक ठाक है। इसी बिना पर वो कहता था कि मैं बंदा नहीं, मैं तुम्हारा खुदा हूँ, अगर मैं भी बंदा होता तो कभी किसी तकलीफ़ में मुबतला होता, मुझे पार का न चढ़ना, तकलीफ का न आना, किसी बदनी आर्जे में मुबतला न होना, यह दलील है कि मैं बंदा नहीं मैं खुदा हूँ। लेकिन खुदा ने बावजूद इसके जब आखिर में पकड़ा तो पकड़ा, लेकिन कई सौ साल तक उसने खुदाई का दावा किए रखा, पर अल्लाह ने कोई ना पकड़ा ते ना कोई जकड़ा। ते अल्लाह के नबी हैं तो रोटी के मोहताज हैं, कपड़ा अच्छा नहीं, खाना अच्छा नहीं, बीमारियां इलावा हैं, तो क्या कोई मुसलमान ये मान सकता है कि खुदा फिरौन पे राजी था और माज़ अल्लाह हज़रत मूसा पे नाराज़ था?
नहीं। इसलिए रिवायात के अल्फाज आए, एक दफा किताब हदीकतुल मुत्तकीन में यह वाक्या मौजूद है कि एक हजरत मूसा एक दफा घबरा गए और घबराने के बाद अल्लाह की बारगाह में कोई यूं अर्ज़ो नियाज किया, या अल्लाह फिरौन तेरा खाता है तुझे भौंकता है, पानी तेरा पीता है, रोटी तेरी खाता है, आसमान है तो तेरा, जमीन है तो तेरी, हवा है तो तेरी, फजा है तो तेरी, खाए तो तेरा, पिए तो तेरा, जमीन तेरी पे रहे, आसमान के शामियाने के नीचे रहे तो शामियाना भी तेरा, इधर इसको इसकी रोटी बंद कर दे, इसको बीमारी में मुबतला कर दे, इसको भूख को प्यास में मुबतला कर दे, ताकि पता चले कि तू खुदा है या ये खुदा है। हजरत मूसा ने जब दरख्वास्त दी तो खुदा ने जो जवाब दिया वो खुदा ही दे सकता था। इरशाद हुआ मूसा, जी परवरदिगार, फरमाया फिरौन है बंदा, मैं हूँ खुदा, उसका काम है कि बंदगी करे, मेरा काम है खुदाई करूँ, लेकिन अगर कोई बंदा गंदा बन जाए, बंदगी का फरीजा छोड़ दे, ते गंदगी पे तोल जाए, न मेरा जिक्र करे, न मेरा शुक्र करे, न मेरी इबादत करे, न मेरी इताअत करे, तो क्या जिद में आकर मैं भी खुदाई छोड़ दूं? इसलिए कई दफ़ा मेरे सामने मेरे कई बरखुरदार शिकायत करते हैं कि हमारे बाबे ने दूसरी शादी कर ली है, हमारी अम्मा को पूछता नहीं, हमारी खबरगीरी कोई करता नहीं, हमें ना अच्छी रोटी देता है ना कपड़ा देता है, तो हम बाबे की गुस्साखी करें? तो मैं कहता हूँ बरखुरदारो, अगर कोई बुजुर्ग अपनी बुजुर्गी छोड़ दे तो बरखुरदारों को बरखुरदारी नहीं छोड़नी चाहिए। ते कई बाबे शिकायत करते हैं कि हमारी औलाद बड़ी नाफरमान है, वो हमारी बात नहीं मानती, वो यूं है वो यहाँ है, हम किसी को महरूम करके किसी दूसरे के नाम जायदाद करा दे। मैं कहता हूँ खुर्द अगर खुर्दी छोड़ दे तो बुजुर्गों को बुजुर्गी नहीं छोड़नी चाहिए, वो अपनी खून छोड़ेंगे, हम अपनी वजह क्यों बदले? कोई खुर्द खुर्दी छोड़ दे तो बुजुर्गों को अपनी बुजुर्गी नहीं छोड़नी चाहिए, और अगर कोई बुजुर्ग अपनी बुजुर्गी छोड़ दे तो बरखुरदारों को अपनी बरखुरदारी तर्क नहीं करनी चाहिए। अल्लाह तो देख रहा है कि जालिम कौन है, मजलूम कौन है, ज्यादती करने वाला कौन है, ते ज्यादती सहने वाला कौन है, अजाब का हकदार कौन है, ते सवाब का मुस्तहिक कौन है। सलवात पढ़ो मुहम्मद आले मुहम्मद पर। इसलिए अल्लाह फरमाता है वला नबलो वन्ना कुम, मकामात हरीरी में पुराने अदब की किताब है, उसमें लिखा है इंतल इम्तिहान युकरमुर रजुल ओ युहान, जब इम्तिहान का वक्त आता है तब पता चलता है कि काबिल तौहीन कौन है, ते काबिल एहतराम कौन है, अगली क्लास में बैठने के लायक कौन है, इसी क्लास में अगले साल भी धक्के खाने का मुस्तहिक कौन है। लिहाजा इम्तिहान न हो तो कैसे पता चलेगा लायक कौन है, ना लायक कौन है, फायक कौन है और ना फायक कौन है, अहल कौन है ना अहल कौन है। अल्लाह भी जब ओहदे देता है तो इम्तिहान लेकर देता है ताकि दुनिया पर वाज़े हो जाए कि मैं किसी नाअहल को कोई ओहदा नहीं देता बल्कि उसके अहल को ओहदा देता हूँ। खुदा तो जानता है इम्तिहान न भी ले, उसको पता है मोमिन कौन है बेईमान कौन है, उसको पता है इमामत का हकदार कौन है कौन हकदार नहीं है, नबुव्वत के मनसब का अहल कौन है ना अहल कौन है। पर खुद फरमाता है व इब्तला इब्राहीम रब्बहू बेकलिमातिन फअतम्महुन्ना काल इन्नी जाइलुका लिन्नासे इमामा, उस वक्त को याद करो कि जब खालिक अकबर ने
खालिक कायनात ने अपने खलील हजरत इब्राहिम का इम्तिहान लिया था चंद कलिमात के साथ। जब वो उस इम्तिहान में पास हो गए, कामयाब हो गए, तब अल्लाह ने फरमाया, ऐ मेरा खलील, मैं तुम्हें लोगों का इमाम बनाने वाला हूँ। अल्लाह को तो पहले ही पता था कि मैं इम्तिहान लूं तो भी इब्राहिम पास हैं, न लूं तो भी पास हैं, पर लोगों को कहने का मौका मिलता। जी अल्लाह ने बिला वजह हजरत इब्राहिम को खलील भी बना दिया, तो उनके बेटे इस्माइल को ज़बी भी बना दिया, तो उनको इमामुन्नास भी बना दिया। अल्लाह इम्तिहान लेता है, कामयाबी के बाद ओहदा देता है ताकि मुखालफों की ज़ुबान पे ताला लग जाए और अल्लाह पर कोई गलत जो है वह गलत बख्शी का इल्ज़ाम न लगाए, अल्लाह पर गलत हिमायतकारी का इत्तेहाम न लगाए। तो लिहाजा यहाँ भी अल्लाह फरमाता है, मैं मोमनों का इम्तिहान लूँगा ताकि पता चल जाए कि सच्चा सुच्चा मोमिन कौन है, ते सिर्फ ईमान का झूठे दावेदार कौन है। अल्लाह इम्तिहान लेता है, लेकिन दुनिया का उसूल ये है कि पर्चा इम्तिहान की घड़ी से पहले आउट नहीं किया जाता। लेकिन अल्लाह ने जो 5 पर्चे मुकरर किए हैं 1400 साल से पहले ऐलान कर दिया कि मैं तुम्हारा इम्तिहान लूँगा, पर्चा तुम्हारा फलाना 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 होगा, ताकि हमें तैयारी करने का मौका मिल जाए। तो अल्लाह ने पर्चा आउट कर दिया और सबको खुली इजाज़त दे दी कि कुरान पढ़ते जाओ, कि मेरे इम्तिहान के पर्चे के सवालों का जायज़ा लेते जाओ, कि जवाब की तैयारी करते जाओ। तुम नकल भी मारोगे तो मैं तुम्हें गिरफ्त नहीं करूँगा। सलवात पढ़ो मुहम्मद व आले मुहम्मद पर, अल्लाहुम्म सल्लि अला मुहम्मद। फला नबलो वन्ना कुम बिशय मिनल खौफ, पहला इम्तिहान का पर्चा ये है कि अल्लाह मोमनों का इम्तिहान लेते है खौफ के साथ। वो खौफ कभी भूख का होता है, कभी प्यास का होता है, कभी कारोबार में घाटा पड़ने का होता है, कभी माली और जानी नुकसान का होता है, कभी तनजुली का होता है, कभी ओहदे के छूट जाने का होता है, किसी दोस्त की जुदाई के जुदा होने का होता है। तो कई खौफ हैं, कभी दुश्मन का खौफ होता है, मुझे नुकसान न पहुंचाए, मेरी जान तलफ न हो जाए, फलाना मुझे कोई नुकसान न पहुंचाए, कोई परिंदा कोई परिंदा कोई दुश्मन। तो अल्लाह फरमाते हैं एक पर्चा है खौफ का। तो मोमिन वो होते हैं कि जितने खौफ का इम्तिहान का पर्चा सख्त हो जाए, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, न उन पर खौफ तारी होता है, न कोई हुज़्न मलाल होता है, वो सब्र के साथ शुक्र के साथ अपने दामन तौहीद को थामे रहते हैं। मुश्किलें नीस के आसान शब्द, अम्मा मर्द बायद के हिरासा नशवद, मुश्किलें आती हैं आकर चली जाती हैं, लेकिन मोमिन चट्टान की तरह अपनी जगह पे डटे रहते हैं। आना सखरतुल वादी इजामा जू हिमत, जब जिस तरह पर चट्टान होती है समंदरों में, समंदरों की लहरें आती हैं, टकरें मारती हैं, फिर अपना रास्ता बनाती हैं, लहरें इधर उधर से होकर गुजर जाती हैं, समंदर में फ्लड आता है, पापड़ा जजर आता है, मद आता है, लेकिन वो चट्टान अपनी जगह पर कायम रहती है। तो मोमिन भी वो होता है कि खौफ हो या अमन हो, उसके ईमान में खलल नहीं पड़ता। जिस हालत में भी खुदा उसको रखे, वो राजी बरज़ाए खुदा नजर आता है, न ब्लड प्रेशर बढ़ता है, न शुगर में इजाफा होता है। वो जानता है कि मुद्दा इलाक बुरा चाहे तो क्या होता है, वो ही होता है जो मंजूर खुदा होता है। सलवात पढ़ो मुहम्मद वाले मुहम्मद पर। दूसरा इम्तिहान है भूख और प्यास। आज अगर दाने ज्यादा हों तो अंबार भर जाएं,
तो जिमीदार कहते हैं अल्लाह का बड़ा फजल व करम है, ते फसल कम हो ते अमार खाली पड़े हों तो कहते हैं जी अल्लाह कोई नाराज नजर आता है, पैसे ज्यादा हों कोई उल्टा सीधा काम करें तो माशाल्लाह नफा ही नफा तो कहते हैं अल्लाह बड़ा राजी है, हम अवालियां करते हैं तो खुदा सवालियां करता है, हम टेढ़े काम करते हैं तो खुदा सीधे कर देता है, अल्लाह बड़ा राजी है फलाना। तो अगर एक बंदा बेचारा काम भी ठीक ठाक करे तो दिन ब दिन बजाए फायदे के नुकसान होने लग जाए, कारोबार में घाटा पड़ने लग जाए, निर्ख जब चीज खरीदी थी तो निर्ख महंगा था ज्यादा था, जब उसने बेचने का वक्त आया तो उसका भाव सस्ता हो गया तो कहते हैं जी अल्लाह ने पकड़ लिया है। फरमाया नहीं, मैं मोमनों को भूख भी देता हूँ, हमेशा चुपड़ियों में नहीं खाते, कभी रूखी भी खानी पड़ती है, हमेशा हलवे जलवे नसीब नहीं होते, कभी रूखी भी खानी पड़ती है, तो कभी हमेशा पराठे नहीं खाने को मिलते, कभी जौ की रोटी नमक के साथ भी खानी पड़ती है। लिहाजा ये भी इम्तिहान का पर्चा है, अगर रिज्क में तंगी आ जाए तो कभी फाकाप करना पड़ जाए तो ये तो सुन्नत अंबिया है, पैगंबर अकरम के घर में भी फाका होता था, अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब के घर भी कई कई दफ़ा कई कई औकात गुजर जाते थे, ना कोई रोटी पकती थी ना कोई सालन तैयार होता था, तो ये भी इम्तिहान का पर्चा है, कभी भूख आ जाए कभी पैसे की किल्लत का सामना करना पड़ जाए तो घबराना नहीं, तिल मिलाना नहीं, अल्लाह पे इल्ज़ाम लगाना नहीं, फुलाने कितने मुरब्बे दिए हैं ते फुलाने को करोड़पति बनाया है ते मेरे पास नाने जमीना का भी इंतजाम नहीं, इसलिए अल्लाह की तकसीम पर मोमिन राजी रहते हैं, वो भूखे हों तो भी अल्लाह की इबादत करते हैं, पेट भरा हुआ हो तो भी अल्लाह की इबादत भी करते हैं, अल्लाह का शुक्र भी करते हैं, मुसीबत आ जाए तो सब्र करते हैं, मुसीबत टल जाए तो शुक्र अदा करते हैं, वो हर हालत में राजी बरज़ाए खुदा नजर आते हैं। और अल्लाह यही दिखाना चाहता है कि मेरे बंदे मोमिनीन किराम मेरे फैसलों पर कभी नाराज नहीं होते हैं। फिर भी सलवात पढ़ दो मोहम्मद आले मोहम्मद पर। वनक्से मिनल अमवाल, कभी मालों का नुकसान भी हो जाता है, हमने बड़े शौक से बाग लगाया, फसल बीजी, गंदा का बीज भी बड़ा अच्छा था, फिर खाद भी दी, पानी भी बर वक्त दिया, उम्मीद थी कि इंशाअल्लाह मनों के मन और टनों के टन गंदम के होंगे तो हमारे अंबार भर जाएंगे, फिर फालतू गंदम बेचेंगे तो हमारी जेबें भी गर्म हो जाएंगी, लेकिन अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि याला बारी हो गई तो सारी फसल तबाह। हमने बाग लगाया, चार पाँच साल उसकी मेहनत की, हमने बूटे बिरूने मुल्क से मंगाए, कोई बे आला नस्ल का बूटा हमने लंदन से मंगवाया, कोई फ्रांस से मंगवाया, कोई अमेरिका से मंगवाया, ते बड़ी उनकी खिदमत की, माली रखा, हज़ारों रुपए खर्च किए, जब वो फल फूलने के काबिल हुआ हमारा ख्याल था इंशाल्लाह इतने लाख में साल हमारा बाग बिकेगा, लेकिन ऐसी धुआंधार आंधी आई कि सारा बूर जो लगा हुआ था ते फल जो लगा हुआ था सारा जमीन बोस हो गया, ते दरख्त खाली के खाली रह गए। अल्लाह फरमाते ये भी इम्तिहान का पर्चा है, कभी माल का नुकसान, कभी फसल का नुकसान, ते कभी फलों का नुकसान, मेरा समरा ते कभी फरमाता है जानों का नुकसान। ये सबसे ज़्यादा मुश्किल पर्चा है कि आदमी का बेटा मर जाए, प्यारी बेटी दागे मुफारका दे जाए, बीवी शौहर को रोता छोड़ के चली जाए, या शौहर बीवी को दागे मुफारका दे कर चला जाए, अजीज तरीन दोस्त
जो जान से ज्यादा प्यारा था वो दोस्त को रोता धोता छोड़ के अदमाबाद के सफर के लिए चला जाए, ये बहुत बड़ा कड़ा इम्तिहान है। खालिक फरमाते ये भी इम्तिहान का पर्चा है। पहला पर्चा खौफ, दूसरा पर्चा खौफ भूख, तीसरा पर्चा फलों का नुकसान, मालों का नुकसान, तीसरा पर्चा फलों का नुकसान, चौथा पर्चा जानों का नुकसान। ये सारे पर्चे मिल गए तो आप पता चल गया कि इम्तिहान का पर्चा कितना सख्त है। तो अगर बंदा मोमिन पाक कामिल हो वो हर हालत में कहता है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह का माल हैं, अल्लाह हमारा मालिक है, अल्लाह हमारा खालिक है, अल्लाह हमारा पालिक है। जब हम माल अल्लाह का हैं तो फिर अल्लाह को हक पहुंचता है अपने माल में जितना चाहे तसरुफ करे। ममलूक को बोलने का हक क्या है, गुलाम को चूचना करने का हक क्या है, लिल्लाह मुल्क समावात व माफिल अर्द या लिल्लाह माफिल समावात व माफिल अर्द, जमीन है तो अल्लाह की, आसमान है तो अल्लाह का, औलाद दी तो अल्लाह ने, जायदाद दी तो अल्लाह ने, जान दी तो अल्लाह ने। इसलिए जो मोमिन कामिल होते हैं वो अल्लाह की राह में माल भी कुर्बान कर देते हैं, औलादे भी ज़बा करा देते हैं, जानों के नजराने भी खाले के जान के हवाले कर देते हैं, और फिर भी कहते हैं कि जान दी, दी हुई उसी की थी। हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। करबला वालों को देखो, औलाद कुर्बान, जायदाद कुर्बान, वतन कुर्बान, एहराम कुर्बान, जान कुर्बान, लेकिन न कोई पशमानी है, न कोई रंज है, न कोई अल्लाह पे नाराज़गी है। जूं जूं मुसीबत का पर्चा बढ़ता जाता है, सैयद शोदा का चेहरा तिमतिमाता जाता है, अपनी कामयाबी को देकर खुश नज़र आते हैं। हत्ता कि जब सब कुछ कुर्बान कर देते हैं तो गोया ज़ुबान हाल से कहते हैं हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। अगर मैंने वतन छोड़ा तो वतन भी अल्लाह ने दिया था, अगर मैंने औलाद ज़बह कराई औलाद भी अल्लाह ने दी थी, जायदाद कुर्बान की तो जायदाद भी अल्लाह ने दी थी, अगर मैंने जान का नजराना पेश किया तो जान भी अल्लाह की दी हुई अमानत थी, मैंने अपना तो कोई खर्च किया ही नहीं है। लिहाजा हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। इसलिए मेरे दोस्तों, मैंने पिछले साल भी गालबन किसी तकरीर में कहा था, हमारे आम मुकररीन मुबल्लिगीन ये कह देते हैं इमाम हुसैन का एहसान है अल्लाह पर जिसने जान कुर्बान करके तौहीद बचाई, इमाम हुसैन का एहसान है अपने नाने पर कि हमने सबका घर बार लुटवा के अपने नाने का दीन बचाया, इमाम हुसैन एहसान है अपने बाबे अली पर के सब कोई कुर्बान करके अपने बाबे की इमामत बचाई। मैं कहता हूँ इमाम हुसैन से पूछो वो क्या कहते हैं कि मेरा एहसान है या मेरे रब का मुझ पर एहसान है। जब हम इमाम का कलाम पढ़ते हैं तो हमें ये नज़र आता है कि सैयद शोदा सब कुछ कुर्बान करके, सब कोई निसार करके, सब कोई राय खुदा में लुटवा के फिर भी खालिक का शुक्रिया अदा करते हैं। ऐ परवरदिगार, तूने अपने दीन की बका के लिए, तूने इस्लाम की फौज व फलाह के लिए, तूने मेरे नाने के नाम की बका के लिए किसी हस्ती का तो इंतखाब करना था, मैं तेरा शुक्र गुजार हूँ, मैं तेरा सिपास गुजार हूँ कि तूने सारी कायनात को छोड़कर इस कुर्बानी के लिए मेरा इंतखाब किया। इलाही तरकतुल खलका तुर्रन फी हवा का, ऐ रब्बुल आलमीन मैंने सारी दुनिया को छोड़ दिया तेरी खुशनूदी की खातिर, व एतमतुल एआलल के अरा का मैंने अपने बच्चों का यतीम होना गवारा कर लिया तेरी खुशनूदी की खातिर, फलौ कत्ता तनी फिल हुब इरबन लमा हन्नल फवाद इला सिवा का, ऐ परवरदिगार तू मेरे दिल की गहराइयों को देख रहा है,
है, मेरा जज्बा है। अगर कैंची के साथ तू मैं हुसैन इब्ने अली के जिस्म को रेजा रेजा भी कर दे, टुकड़े टुकड़े भी कर दे, तो भी सुन मेरा खुदा, हुसैन की पहचानी तेरे दरवाजे को छोड़कर किसी गैर के सामने झुकने के लिए तैयार नहीं है। अल्लाह अकबर। या रसूल अल्लाह, या अली, अल्लाहुम्म सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इकबाल ने इसी हकीकत को अपने खास अंदाज में यूं बयान किया है, वो कहता है कि इमाम ने हमें एक सबक दिया, अपने किरदार से सबक दिया, अपनी रविश रफ्तार से सबक दिया। क्या? कि मा सिवल्लाह रा मुसलमा बंदा नीस, पेश फिरौन ने सरश अफगंदा नीस। इमाम ने दुनिया को बताया कि मुसलमान अगर बंदा है तो सिर्फ खुदा का है, उसकी पेशानी अगर झुकती है तो किसी बादशाह की चौखट पे नहीं, किसी फिरौन जमान की चौखट पे नहीं, किसी जद्दाद दौरान की चौखट पे नहीं। अगर मुसलमान की पेशानी झुकती है तो खालिक रहमान की चौखट पर। और इमाम ने बताया अगर कोई वक्त का यजीद, कोई अनीद, कोई पलीद, कोई नमरूद, कोई शद्दाद अपने ताकत के बल बोते पर अपने नशे इक्तदार में बदमस्त होकर तेरी गर्दन को अपने सामने झुकाना चाहे तो इमाम ने सबक दिया तुम्हें मालूम होना चाहिए ये गर्दन कट सकती है, नोके सिना पे चढ़ सकती है, दियार अमसार में फिरवाई जा सकती है, पर जालिम के सामने कभी झुकाई नहीं जा सकती। और अल्लाह अकबर। या रसूल अल्लाह, या अली। मौलाना जफर अली खान ने भी अपनी अकीदत के फूल निसार किए। वो कहते हैं शहदा ने शहीद होकर सांग पे नेजे की नोक पर अपनी गर्दन कटवाने के बाद चढ़ाकर दुनिया को सबक दिया कि चढ़ जाए कट के सर तेरा नोके सिनान पर, लेकिन यजीदियों की इताअत न कर कबूल। लिहाजा इमाम ने दुनिया को सबक दिया कि जान आनी जानी है, जान अल्लाह की अमानत है, जान भी कुर्बान करनी पड़ जाए दीन पर, ईमान पर, कुरान पर, खालिक अकबर के हलाल और हराम पर, तो खंदा पेशानी से जान कुर्बान कर दो और खालिक अकबर पर कोई एहसान न धरो बल्कि उसका एहसान समझो जिसने तुम्हें ये नेकी करने की तौफीक अता की है। सलवात पढ़ो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। तो अल्लाह फरमाते हैं मेरा हबीब ऐसे लोगों को खुशखबरी सुना दो कि जिन पर कोई मुसीबत आ जाए, कोई तकलीफ आ जाए, हक के बचाने के सिलसिले में, बातिल के मिटाने के सिलसिले में, दीनो ईमान बचाने के सिलसिले में, तो वो जजा फजा नहीं करते बल्कि कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह का माल हैं, अल्लाह की तरफ से आ रहे हैं, अल्लाह की तरफ जा रहे हैं। लिहाजा मालिक को हक पहुँचता है अपने माल में जिस तरह चाहे तसर्रुफ करे। हमारी कोई मुर्गी चुरा के ले जाए हम उसका खुरा निकालते हैं कि चोर कौन है, हम थाने में रपटे दर्ज कराते हैं किस बदबख्त ने ये जुरत की हमारी मुर्गी चुरा कर ले जाए। लेकिन मालिक अगर मुर्गी को अंडे के लिए जिंदा छोड़े तो भी कोई एतराज नहीं करता, अगर बेई डाले ते पैसे जेब में डाल दे तो भी कोई एतराज नहीं करता, ते ज़बह करके गोश्त खा ले या मेहमानों को खिला ले तो भी कोई एतराज नहीं करता। हर बंदा कहते है माल जो मालिक का है, तो लिहाजा हम मालिक का माल हैं, हमारा मालिक वही है जो हमारा खालिक है, जो हमारा पालिक है, जो हमारे हर नफे नुकसान जिसके कब्जे कुदरत में है। तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क
वह वाला कुल्ले शैन कदीर। लिहाजा अगर कभी वो इम्तिहान लेना चाहे और किसी तकलीफ में मुबतला कर दे तो सबर के सिवा, शुक्र के सिवा बंदे का कोई और काम नहीं है। तो अल्लाह फरमाते इन लोगों को जो सबर करते हैं, इन्ना लिल्ला पढ़ते हैं, उनको बशारत दे दो कि उलाएक अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम रहमा, इन पर अल्लाह की तरफ से सलवात नाजिल होते हैं, रहमतें नाजिल होती हैं, अल्लाह की तरफ से बरकतें नाजिल होती हैं। वह उलाएक हुमुल मुहतदून, ऐसे लोग ही हिदायत याफ्ता हैं, जिनके बारे में आदमी कुरान सर पे उठाकर कह सकता है जिसके अंदर ये अच्छी खसलतें पाई जाएं, वो यकीनन मोमिन भी है, हिदायत याफ्ता भी है और जन्नत के अंदर जाने का हकदार भी है और जहन्नम के शोलों से बचने का रवादार भी है। और हम चाहते क्या हैं? सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। जी अच्छा जी, क्या समझ के? चलो मेरी गाड़ी जरा पीछे, चलो आगे छोटी सी एक है तो आए थे उसका भी दो चार मतलब बयान कर दें दो चार मिनट में, तो फिर इंशाल्लाह आपके सवालों के जवाब। खालिक फरमाते इन सफा वल मरवा था, सफा व मरवा, यहाँ पूरी आल इस्लाम के मुसलमान हज पर जाते हैं तो सफा व मरवा के दरमियान साई करते हैं, दौड़ लगाते हैं, अपने गुनाह माफ़ कराते हैं, अल्लाह से गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं और अल्लाह को राज़ी करने के लिए कोई मोटे हैं, कोई दुबले हैं, कोई बुढ़े हैं, कोई जवान हैं, कोई पीर हैं, कोई कला हैं, सारे वहाँ दौड़ लगाते हैं, तेज तेज भागते हैं और अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं। सफ़ा का लफ्ज़ पहले है, ये मरवा का बाद में, ये दो पहाड़ियां हैं खाने काबे के करीब जहां मोमनों को मुसलमानों को सात चक्कर लगाने होते हैं, सफ़ा से मरवा तक एक चक्कर, फिर मरवा से सफ़ा तक दो चक्कर, फिर सफ़ा से मरवा तक, ये सात चक्कर लगाने के बाद इसको शरीयत में साई कहते हैं। फरमाते हैं ये सफा और मरवा मैं अल्लाह के अलामात में से, मेरी कुदरत की निशानियों में से दो अजीम व शान निशानियाँ हैं, जहाँ पैगंबर ने भी साई की है, सहाबा किराम ने भी की है, आले मोहम्मद ने भी की है, शुहदा व सिद्दीकीन ने भी साई की है और जम्बरना सिद्दी अपना मोमिनीन सालहीन ने भी साई की है और क्यामत तक दुनिया करती रहेगी। लिहाजा ये अल्लाह के शायर में से हैं, यहाँ दौड़ना पड़ता है, उसके बाद फिर तवाफ होते हैं, तो फिर रकातें होती हैं, तो वहाँ तकसीर भी होती है। फरमाते जो हाजी हज पर जाए या उम्रे मुफरदा करने के लिए जाए या उम्रे तमत्तो करना चाहे तो उसको यहाँ सात चक्कर लगाने पड़ते हैं, ते गुनाह माफ़ कराने पड़ते हैं, ते अल्लाह को राज़ी करने के लिए दौड़ लगानी पड़ती है। वहाँ भी लफ्ज़ साई है, ते जुमे के बारे में भी है, इज़ा नूदी अली सलाते मी यौमिल जुमअते फसअउ इला ज़िक्रिल्लाह, जब जुमे के दिन जुमे की अजान हो जाए तो बयो शरा छोड़ दो, कारोबार छोड़ दो, साई करके दौड़म दौड़ करके अल्लाह के जिक्र की तरफ आओ, नमाज जुमा अदा फरमाओ। इज़ा कुज़ियत सलात, जब नमाज ख़त्म हो जाए तो फिर फंतशरू फिल अर्ज, ज़मीन में फैल जाओ, क्योंकि हलाल का लुकमा कमाना और हलाल का पैसा कमा के हलाल की खुराक हासिल करके हलाल का हलाल की रोटी खिलाना, ते मेहमानों की तवाज़ो भी करना तो हलाल के पैसे से करना, ये भी अल्लाह की इबादत भी है, ते बंदे के लिए सआदत भी है। एक लाख, आखिरी जुमला, एक लाख 24,000 पैगंबरों में से सिर्फ हमारे मुस्तफ़ा का लकब है हबीब खुदा।
अल्लाह का महबूब नबी जिससे अल्लाह प्यार करता है, अल्लाह जिनको खुश रखने की कोशिश करता है, वो हबीब खुदा फरमाता है अलका से वो हबीबुल्ला। हलाल की रोटी कमाने वाला, हलाल का लुकमा कमाने वाला का हल चला के कमाए, थौदा तोल पे कमाए, टोकरी सर पे उठा के कमाए, कलम घिसा के कमाए, रोड़ी कूट पे सड़क पे रोटी कूट के रोटी कमाए, हलाल का लुकमा कमाने वाला हबीब खुदा होता है। ये वो है जिससे खुदा मोहब्बत करता है। तो खुदा अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह या अली, दुआ है कि खालिक़े कायनात हमें लुकमे हलाल कमाने की ते हलाल का लुकमा खाने की तौफीक अता फरमाए, क्योंकि हलाल से आदमी का खून बनता है, फिर खून से क़ियाम बनता है, हराम रोज़ी का सर आदमी के ज़ाती किरदार पर भी पड़ता है, औलाद पर भी पड़ता है, अहले खाना पर भी पड़ता है, जो नस्ल बाद में पैदा होती है उस पर भी हराम की ग़िज़ा का बुरा असर पड़ता है। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि हलाल का लुकमा कमाएं, खुद भी हलाल खाएं, औलाद को भी हलाल खिलाएं, ते मेहमानों की तवाज़ो भी करें तो लुकमे हलाल से करें। इसी में हमारे दीन और दुनिया की बेहतरी है। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जनाब।